को गले बांध करके काउवटा में गिर जाऊंगी। मर जाऊंगा, मर जाऊंगा। बेटी को गले बांध करके काउवटा में गिर जाऊंगी। बेटी को गले बांध करके काउवटा में गिर जाऊंगी। ये मुक्त सब अभी बंद कर दो, बारात यही लौटा दो। यहाँ सुर समाज में चल करके बरमाल किसी को पहना दो। रो रो करके रानी अपने पति से बोली है, महाराज मेरी बेटी का विवाह करो तो दूसरे देवता के साथ, लेकिन जब बूढ़े वरना के साथ में बेटी का विवाह नहीं कर सकती। तो भक्तों, इधर तो महलों में मचे हैं रोवा राट, और उधर जन्माशय में कोई डर के मां नाच तो देवे ना जाए। भूत प्रेत है, खई स्मशान है। तो मेरी बहनों, इधर राजा हेमांचल को घमंड हो गया, अहंकार हो गया कि हमारे यहाँ किसी बात की कमी नहीं है। और जिसके मन में ये घमंड हो गया कि हमारे यहाँ किसी बात की कमी नहीं है, तो समझ लो घमंड का पान भगवान ने हमेशा किया है। और जिसके मन में ये घमंड आ गया कि मैं कुछ हूं, तो समझ लो उसके नाश का पहला द्वार खुल गया। और घमंड कई तरीका के होते हैं महाराज। किसी को धन का घमंड, किसी को पद का घमंड, किसी को बच्चों का घमंड, किसी को दौलत का घमंड, किसी को औरत का घमंड। घमंड मेरी नजर में नाश की जड़ है। तो राजा को जब ये घमंड हुआ कि मेरे यहाँ किसी बात की कमी नहीं है, तो भोले बाबा समझ गए कि एक ससुर को घमंड हुआ था जिसका नाम था राजा दक्ष, उसका हमने धड़ से शीश कटवाया था। और इनको भी घमंड है, तो हम घमंड कैसे नष्ट करें। तो नाई पहुंचा है जन्माशय में, और भोले बाबा से कहा कि प्रभु दावत के लिए बारात भेजो। भोले बाबा बोले बारात तो जब पास में है ना, और बारात तो बाद में खा लेगी। अबे हमारे पास केवल दो बाराती हैं, शुक्र और शनिचर। और अगर ये दो अफरे गए, समझ लियो पूरी बारात ही अफरे गई। अब शुक्र शनिचर पेट पे हाथ बढ़ाने लगे, जरी सो जरी और सिक्की खूब। और जैसे ये भोजन करने के लिए पहुंचे, तो पत्थर कुल्लड़ पस्से और सब्जी पूरी पस्सी, और उनने पूरी पत्थर उठाई और हट गट सट पेट में। अब परोसने वाले बड़ा दुखी। अब वो पत्थर पस्से हैं, पूरी पस्सी, सब्जी पस्सी, और कबरा तक ना पहुंच पा, ये फिर पूरी पत्थर उठा और सीधी पेट में। बड़े खवैया भक्तों, इतनो भोजन खाओ, इतनो भोजन कि केवल दो बरातियों ने पूरे कबरा का भोजन ही खत्म कर दिया। तो जो चौखट जंगला उखाड़ के खाने लगे। अब हमें खाए ले आओ। तो जो शुक्र शनिचर भोजन करते करते भोजन समाप्त कर दिया, तो राजा हेमांचल समझ गया कि मुझे घमंड हो गया। और जो स्त्रियां थी बेवा गालियां गाने लगी। और देखो जो गाली